हेलो एवरीवन, ट्रक डॉक्टर के यूट्यूब चैनल में आप सब यूट्यूब फैमिली का स्वागत है। और दोस्तों, आज हम जो करने जा रहे हैं कैप्टन की BS4 4923 गाड़ी, जिसमें कि गाड़ी में लो पिकअप है और इसके इंजन से साउंड आ रहा है। दोस्तों, गाड़ी में थोड़ा धुएं की भी प्रॉब्लम है, बाकी साउंड निकाल रही है। और ये कैप्टन घोड़ा है 4923। तो देखिए हमें आगे इसमें फॉल्ट कोड क्या क्या दिखाई देते हैं। बाकी कोड हमारे इनएक्टिव है, इसमें PRV की काउंटिंग बड़ी है दोस्तों। और ये हम इसे VC 2.0 से करेंगे, जो इसको डायग्नोस हो रहा है हमारा। बाकी दोस्तों, हमें इनएक्टिव में जो है कुछ मीटरिंग यूनिट के कोड मिले हैं, PRV के मिले हैं और ओवर डिटेक्ट के कोड मिले हैं। तो दोस्तों देखिए, अभी हम आगे दिखाने जा रहे हैं गाड़ी। ये हमने जो है इसका मैनिफोल्ड साइड कर दिया है, टर्बो चार्जर का कनेक्शन ऑयल का हटा के। और हम गाड़ी को स्टार्ट करके देखते हैं। इसमें देखिए कैसा साउंड बन रहा है। जो हमारा फर्स्ट जो पीछे से गिना जाएगा, ये फर्स्ट से एक धुएं जैसा निकल रहा है दोस्तों। और इसमें कुछ डीजल की बूंदें आ रही है, जो हम आपको बताने जा रहे हैं। देखिए चालू रखो। दोस्तों, अभी हम इसका देखेंगे, टैपेट कवर को ऊपर उठा के देखेंगे दोस्तों कि हमें इसमें प्रॉब्लम क्या मिलती है। देखिए, हमें जो है वाल ब्रिज की प्रॉब्लम मिली है। जो हमारा पीछे से रियर साइड से फर्स्ट रॉकर आता है, उसकी जो है वाल ब्रिज निकल के सटक के गिर गई थी दोस्तों। उसके कारण ये साउंड बन रहा था। और आखिरी और फर्स्ट पीछे से फर्स्ट वाले में एक नॉइस, अलग सी नॉइस, एक अलग सी आवाज़ आ रही थी दोस्तों। कुछ अजीब सी आवाज़ थी। और साथ में डीज़ल भी निकल रहा था ये होल से। ये कच्चा हमारा डीज़ल जलने के कारण इस तरह से ये आवाज़ आ रही थी। देखिए दोस्तों, ये हमें ये प्रॉब्लम मिली है इसमें वाल ब्रिज गिरने के कारण एक ऐसी आवाज़ आ रही थी जिस तरह से कोई इंजेक्टर डायरेक्ट भी होता है, उसी तरह से नॉइस निकाल रहा था। और साथ में जो है डीज़ल भी बाहर निकाल रहा था। तो अभी हम इसको कंप्लीट करेंगे और आगे देखेंगे हमारा साउंड जो है सही हो पाता है कि नहीं हो पाता है। नहीं तो आगे हम इसे में हेड भी खोल सकते हैं दोस्तों। और हमें मीटरिंग यूनिट के जो कोड मिले थे, उसमें भी दोस्तों देखिए हमें मीटरिंग यूनिट के कपलर पे काम करना पड़ा, जिसकी वायरें जो है शॉर्ट टू ग्राउंड हो रही थी। इसके चेसी के साथ रगड़ आ रही थी दोस्तों। तो आइए देखिए, अभी हम कंप्लीट करने जाएंगे इसको। और ये इसका ओवरहेड कैम है दोस्तों, जिसमें और ये आगे टेम्परेचर सेंसर लगा है, जो बिल्कुल हमारे राइट साइड में है इस गाड़ी के। ये हमने कपलर की वायरें जोड़ दिए दोस्तों। और चलिए अभी हम स्टार्ट कर दिए इंजन को, और देखिए आगे साउंड किस तरह से
नॉर्मल पोजीशन पे अपने आ गया है। तो अभी हम इंजन को बंद कर रहे हैं और देखिए इसमें जो हमारा जो पहला पीछे से पहला था वहाँ पे अभी डीजल आना बंद हो गया है। ये हमने टाइपिट का और वो सब कुछ कंप्लीट कर दिया है और हम अभी इसमें मिनी फोल्ड वगैरह टर्बो चार्जर लगा के और सब कुछ ओके करके फिर टेस्ट ड्राइव लेंगे गाड़ी का। ये हमने मीटरिंग यूनिट का कपलर भी लगा लिया है दोस्तों। इसके कारण हमारा पीआरवी का जो है वो भी कोड ओपन हो गए थे और पीआरवी रीसेट भी हमने कर दिया इस गाड़ी में। तो देखिए दोस्तों ये अल्टरनेटर के नीचे बिल्कुल यहाँ पे हमारा क्रैंक सेंसर भी दिया हुआ है जो लेफ़्ट साइड में नीचे दिया हुआ रहता है। बिल्कुल अल्टरनेटर के नीचे ये हमारा क्रैंक शाफ्ट का सेंसर है जो क्रैंक पोजीशन हमारी बताता है। और ये कैप्टन 4923 टीटी है जो घोड़े में लॉन्च होया हुआ है। ये BS4 मॉडल है दोस्तों। और आइए हम आगे आपको ड्राइवर जो है हमारे ड्राइवर साहब क्या बोलते हैं वो भी हम आपको बताएंगे, इनका क्या कहना है। चलिए दोस्तों देखिए बने रहे वीडियो में और वीडियो को स्किप करके ना देखें। वीडियो अगर आप देख रहे हैं स्किप करके तो कुछ समझ में नहीं आएगा दोस्तों, इसके लिए स्किप करके ना देखें। और दोस्तों देखिए हम क्लस्टर मीटर में जो इसका ऑयल प्रेशर जो इसकी रीडिंग चलती है वो बताने जा रहे हैं।
तो देखिए आप क्लस्टर मीटर में जो स्क्रीन लगी हुई है, छोटी सी एलसीडी स्क्रीन है हमारी, और ये सिर्फ कैप्टन मॉडल में दिया हुआ है कंपनी ने, चाहे इसमें एस सीरीज़ का इंजन हो या एन सीरीज़ का हो, इसके अंदर ये क्लस्टर मीटर में दिया हुआ है। ये फीचर बहुत अच्छा है। आइए अब हम ये देखिए कोड बता रहे हैं आपको कि कोड हमारे इनएक्टिव हो चुके थे इसमें, और हम इसको आगे क्लियर कर देंगे। क्लियर करने के बाद हम टेस्ट ड्राइव लेंगे गाड़ी का। हमारे ड्राइवर साहब का क्या कहना है, गाड़ी में जो प्रॉब्लम थी वो सॉल्व हुई या ना हुई, ये आगे हम आपको पीआरवी रीसेट पे भी बता रहे हैं दोस्तों, क्योंकि इसमें पीआरवी का कोड था हमारा इस गाड़ी में। ये मीटरिंग यूनिट के चलते हुआ था, क्योंकि मीटरिंग यूनिट का जो कपलर था वो चेसिस से ग्राउंड को शॉर्ट सर्किट हो रहा था, शॉर्ट टू ग्राउंड हो रहा था, सॉरी दोस्तों। तो देखिए ये हम पीआरवी रीसेट भी कर रहे हैं इसका, और हम पीआरवी इसका 0 करेंगे दोस्तों। ये देखिए काउंटिंग यहाँ पे है, और जब पीआरवी को जब 0 करते हैं दोस्तों तो नीचे जो एरो दिया हुआ रहता है, 0 करने के बाद एरो पे क्लिक करने के बाद इसमें जो हमारा कॉलम दिया हुआ है इसमें स्टार्ट का, वहाँ पे क्लिक करना है, तो ये पीआरवी की रीसेट की काउंटिंग भी 0 हो जाती है। आगे हम कोई वीडियो बनाएंगे इसके ऊपर रीसेट पे भी, पीआरवी पे जो पीआरवी रीसेट और काउंटर और WIF पे इसको रीसेट किस तरह किया जाता है हमारे लैपटॉप से, वो भी हम बताएंगे दोस्तों आगे। तो अभी तो हम जो प्रॉब्लम ये गाड़ी में लेके आए थे उस पर हमने वीडियो बनाए। नेपचून इंजन 4 सिलेंडर नेपचून DS4 कैप्टन सीरीज़ में, ये 4923 गाड़ी थी हमारी, जिसमें हमने ये वर्क किया है दोस्तों। और ये काउंटर के बाद टाइमर भी हम रीसेट करेंगे इसमें। ये काउंटर है दोस्तों, पहले हमने टाइमर किया, अब ये काउंटर को रीसेट कर रहे हैं। यहाँ पे भी हमारे को देखिए कितनी बढ़ गई थी इसकी काउंटर टाइमिंग। हम यहाँ पे भी 0 करेंगे, और यहाँ पे 0 करने के बाद एरो के निशान के नीचे क्लिक करना पड़ता है दोस्तों, तभी जाके हमारी रीडिंग चेंज होंगी। और यूनिट पे जाना है, वहाँ पे यूनिट पे जाने के बाद फिर ये ऑप्शन आता है यूनिट पे जाने के बाद, जब जाके पीआरवी की रीसेट जो है 0 आती है, सिर्फ 0 आती है। अगर हमसे थोड़ा सा भी मिस्टेक हो गया तो ये 0 रीसेट नहीं हो पाएगा दोस्तों। 0 डालने के बाद हमें तीर के नीचे निशान वाले पे क्लिक करना है, तभी जाके 0 होगी, जो काउंटर और टाइमर है पीआरवी का। तो देखिए दोस्तों, हम ये वीडियो में आपको बता रहे हैं, आप ध्यान दीजिए और इस तरह से आप लोग देखिए। यह भी ऑप्शन जब ही आएगा जब हम वो 0 दबाने के बाद नीचे के तीर के एरो पे क्लिक करेंगे और यूनिट पे क्लिक करना है, तो पीआरवी और पीआरवी टाइमर और काउंटर और WIF इस तरह से ही रीसेट होता है हमारा, ये VC 2.0 से। ठीक है दोस्तों, वीडियो को जो है स्किप करके ना देखें, इसको आप पूरा देखें तभी आपके समझ में आएगा। और हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए, और जो बेल आइकन है उसको क्लिक कीजिए, ताकि आने वाली वीडियो या कोई प्रॉब्लम पे हम वीडियो बना सके दोस्तों। ये वीडियो आप ही के लिए हम लोग बना रहे दोस्तों, मेहनत बहुत लगती है बनाने में, तो काम भी करना है और वीडियो भी बनाना है। अभी देखिए हम ये ECU इसकी डेटा सेट ID बताने जा रहे हैं आपको, जो कैप्टन सीरीज़ में 4923 के अंदर है। 230 हॉर्स पावर का इंजन है इसमें दोस्तों, और नेपचून सीरीज़ का है 4 सिलेंडर। ये पूरी डिटेल है ECU की, ECU ID इसको बोला जाता है। तो देखिए ये हम उसकी डिटेल बता रहे हैं टोटल ECU की, तो कौन सी डेटा सेट इसमें लगती है हमारी। 80 से 17 CV5 और चेसी नंबर भी हम बता रहे हैं। देखिए दोस्तों, और कब का गाड़ी है ये, 2018 मॉडल है गाड़ी। तो देखिए दोस्तों, अब ये पैरामीटर जो है, हम सारे पैरामीटर भी आपको बता रहे हैं इसमें, कौन से पैरामीटर को दबाने से कौन से पैरामीटर ओपन होते हैं हमारे VC से। देखिए स्टेप बाय स्टेप इसमें पैरामीटर भी बताए, जबकि इसकी कोई
ज़रूरत नहीं थी वीडियो में बताने की, पर ये आप ही के लिए बता रहे दोस्तों। तो आप वीडियो को पूरा देखिए और वीडियो आपको कैसी लगी आप कमेंट के ज़रिए बताइए हमें। हमने इसमें क्या कमी रखी है, आगे हम वो भी पूरी करने की कोशिश करेंगे। देखिए ये अभी हम इसको रीसेट करके कोड को दोस्तों रीसेट करने के लिए, जब तक कि हम इस पे EDC 70 पे अगर ECU के कोड देखना है तो वहाँ पे हमको क्लिक करना है। जब तक हमारा ब्रश डार्क नहीं होता है तब तक ये क्लियर नहीं होंगे दोस्तों। और दूसरी बात कि इसमें अगर हम वर्क नहीं करते, कोई प्रॉब्लम है, तो ये कोड इनएक्टिव या एक्टिव में रहेंगे दोस्तों। तो इसमें वर्क भी करना है। हालांकि ये अशोक लेलैंड के अंदर प्रॉब्लम ही है कि इसमें EGR के कोड जो है वो क्लियर करने पर भी जाते नहीं हैं, चाहे वर्क कर लो। EGR जब तक आप लोग नया नहीं डालते पूरा कंप्लीट, तब तक ये कोड नहीं जाते दोस्तों। ये हमने देखा है। हालांकि इससे गाड़ी में कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये गाड़ी में इसमें कोई इफ़ेक्ट पड़ता नहीं है। हमने ट्राई भी लिया गाड़ी का और आगे अभी हम और ट्रायल लेंगे। ये वीडियो में हमने बताया है कि हमने टेस्ट ड्राइव लिया है गाड़ी का। तो देखिए आगे हम अभी गाड़ी का टेस्ट ड्राइव ले रहे हैं दोस्तों। चलिए बने रहे हमारी वीडियो पे। देखिए ये अभी हम जो है गाड़ी का ट्रायल लेंगे दोस्तों। ये हम क्लस्टर मीटर बता रहे हैं कि हमारी माल फंक्शन लाइट इस क्लस्टर में जो जल रही थी, माल फंक्शन लाइट और EDC लैम्प दोनों आ रही थी दोस्तों। वीडियो के स्टार्टिंग में जो है प्रॉब्लम के कारण EDC लाइट और माल फंक्शन लाइट दोनों जल रही थी। अब ये हमारा काम क्लियर हो चुका है दोस्तों। आइए देखिए अभी हम गाड़ी को बाहर निकाल के इसका टेस्ट ड्राइव लेंगे दोस्तों। ये हम रेस कर रहे हैं पूरा, देखिए आगे हम रेस कर रहे हैं गाड़ी। और चलिए दोस्तों अभी हम गाड़ी का जो है ट्रायल लेने के लिए गाड़ी को ऑन रोड करेंगे और देखते हैं अभी हमें इस गाड़ी में कोई EDC लाइट वगैरह तो नहीं आ रही है। दोस्तों हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को दबाइए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो दोस्तों हमारा वर्क आपको कैसे लगा आप कमेंट के ज़रिए बताइए और जो हमारी गलतियां है इसमें आप वो बताइए ताकि हम सुधार कर सकें। अल्लाह हाफिज़, गुड बाय, सत श्री अकाल, नमस्कार।